नमस्कार, मैं डॉक्टर संदीप हिम्स हॉस्पिटल डेराबस्सी से। आज हमारे साथ हैं देसराज जी, जो कि जम्मू के रहने वाले हैं और हमारे पास कफ के साथ सांस लेने में प्रॉब्लम, इन दोनों चीज़ों के साथ हमारे पास आए थे, जिसको हम जानते हैं इन्हीं की ज़ुबानी कि इनको कितना फ़र्क मिला हमारे पास रहने से, क्या क्या हमारे सफ़र में इन्होंने क्या क्या चीज़ें सीखी हैं, क्या क्या इन्होंने किया है, कौन कौन सी थेरेपीज़ की है। तो आज देसराज जी बताएंगे हमें। देखो जी, जब मैं आया था संडे को, ठीक है, हम तो जम्मू के रहने वाले हैं। संडे को आया था मैंने। संडे के आने के बाद रात को मुझे खाना मिला इधर, वो भी मैंने खाया। फिर जो सांस फूलती थी हमारी, सांस के साथ ही बात नहीं होती थी। सांस फूलती थी, बात करता, सांस फूलती थी, बात तो होती नहीं मेरे। जैसे आपसे मैं कर रहा हूँ, मैं बैठा हूँ 5 मिनट इधर, मुझे सांस कोई नहीं फूल रहा है। ठीक है, ये भी प्रॉब्लम थी। और जब खांसी होती थी उसमें मुझे ब्लड आता था, थोड़ा ज़्यादा आता था, अब थोड़ा कम हो गया इधर। ठीक है, फिर उसके बाद जो मुझे खाने को मिलता है इधर, सुबह हम उठते हैं 5:30 बजे। ठीक, उधर से हम लोगों को लेते हैं, इलायची लेते हैं, वो चाटते हैं मुंह से। ठीक है, फिर उसके बाद हम जाते हैं योगा में। योगा में बहुत बढ़िया काम है, योगा में बहुत ही बढ़िया काम है। जैसे वो सिखाते हैं, हम ऐसे सीख रहे हैं। ठीक है, जो घुटनों की होती है दर्द होती है, वो भी मेरी कम हो रही है। मैं 2 दिन की कर रहा हूँ। ये बैठने उठने वाला बैठने वाला करते हैं, जैसे सिखाते हैं वो मुझे थोड़ा फ़र्क है। पहले बैठा भी नहीं जाता था, घुटनों के वजन पे नहीं बैठा जाता था। फिर उसके बाद हम जाते हैं उधर पंचनामे में, क्या बोलते हैं जी, पंचनामे में, पंचकर्मा में। उधर हमारी मालिश होती है घंटा एक। पहले हमको लेप करते हैं, इधर छाती में लेप करते हैं। फिर जहाँ से वो धारा से चलाते हैं, 1 घंटा लगाते हैं, वो घंटा सवा घंटा लगाते हैं वो। फिर पूरे शरीर में मालिश करते हैं मुझे। मालिश करके हमारा शरीर बहुत बहुत बढ़िया हो जाता है। ठीक, और उसके बाद मैंने फिर दोपहर को ये देते हैं जी, सुबह देते हैं, चाय पीते हैं उधर। चाय जो काफ़ी देते हैं ये, वो जो उसमें जो हम योगा करते हैं वो पीते हैं। उसके बाद हम नारियल पानी पीते हैं 7 बजे। नारियल पानी के बाद 8 बजे मुझको फ्रूट मिलता है। फ्रूट को हमने 1 घंटे से खाना है, 1 घंटे के बीच में उसको हमने खत्म करना है। फिर उसके बाद हमको मूंगी मिलती है। मूंगी होती है, वो पानी से भिगोई होती है, उसका लुंगर बाहर आ जाता है। लुंगर से वो खाना पड़ता है हमको, वो खाते हैं हम। आपने थेरेपीज कौन कौन सी की हैं? थेरेपी की है, पानी वाली भी की है हमने, हॉट वाटर। हाँ, हॉट वाटर वाला भी उसमें टप में भी किया हमने, वो भी की है। ठीक है, और पंचकर्मा थेरेपी? हाँ, वही किया हमने। ठीक है। हाँ, तो आपको 7 दिन के अंदर कितना आराम आया? मुझे तो आराम लग रहा है, आज पूरा आराम लग रहा है। ठीक है। हाँ, तो आप लोगों को, देशवासियों को क्या कहना चाहेंगे? क्या कहना चाहेंगे, जो यहाँ जहीं भी आओ डॉक्टर की बात मन बनो। जो हम लेते हैं, हमने दवाई 2 दी है उसने, जो खाते हैं डोलो खाते हैं, बच खाते हैं, वो पेट खराब हो जाता है उससे। क्या पता क्या इसमें आया, क्या ये तो हमारे सामने है जो आप दे रहे हैं मुझे खाने के लिए। दवाई में क्या पता क्या देते हैं डॉक्टर, क्या नहीं देते हैं। जैसा कि आप लोगों ने सुना, हाँ, देसराज जी ने अपने बारे में बताया और अब कैसे कैसे ग्रैड थेरेपी के द्वारा, पंचकर्मा थेरेपी और योग से अपने आप को सही किया है 7 दिन के अंदर। हाँ, उनको जो भी दिक्कतें आ रही थी, जैसे कि पैरों में दर्द होना, सांस फूलना, हाँ, बलगम के साथ उनके खून आना, तो इनको सिर्फ 7 दिन के अंदर ही आराम आया है। हाँ। तो आप लोगों के लिए यही संदेश है कि आप जल्द से जल्द बीमारियों के बारे में जानें और आप हिम्स हॉस्पिटल में डॉक्टर से कंसल्ट करें और मिलें। धन्यवाद। तो चंडीगढ़ में जो अभियान शुरू हुआ था, अब गुड़गांव, अमृतसर, दिल्ली, जालंधर, जयपुर, जोधपुर, लुधियाना, पटियाला, संगरूर, कई शहरों में हिम्स शुरू हो चुका है। हिम्स की ब्रांचेस शुरू हो चुकी हैं। अब हमें सिर्फ आपकी मदद चाहिए। भाई राजीव दीक्षित की याद में ये हिम्स शुरू हुआ था। भाई राजीव दीक्षित चाहते थे पूरे विश्व में आयुर्वेद का डंका बचे, आयुर्वेद की वजह से भारत विश्व गुरु बने। हमें आपकी मदद चाहिए। हर किडनी पेशेंट, लीवर फेल के पेशेंट
और कैंसर के पेशेंट तक इस वीडियो को पहुंचाइए और भारत को विश्व गुरु बनाने में हमारी मदद कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।